जब कोई नींद के दौरान सांस लेता और छोड़ता है तो गर्दन के सॉफ्ट टिश्यू में एक तरह का वाइब्रेशन होता है। ऐसा होने पर खर्राटे की आवाज़ आती है। सभी लोगों में ऐसी ही प्रक्रिया होती है, लेकिन कुछ लोगों में इतनी तेज़ आवाज़ आती है कि खर्राटे साफ तौर पर सुने जा सकते हैं। खर्राटे आने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे अल्कोहल लेने की आदत, किसी तरह का एलर्जी, ओवरवेट होना और साइनस या मुंह की इंटरनल स्ट्रक्चर में किसी तरह की गड़बड़ी होना। ऐसी किसी स्थिति में सांस जाने वाले रास्ते यानी एयरवे ब्लॉक होने लगता है और एक वाइब्रेशन पैदा होता है। नतीजा खर्राटे की आवाज़ आने लगती है। खर्राटों को रोकने के लिए सबसे पहले अल्कोहल से दूरी, वजन को कंट्रोल में रखना और नाक को साफ रखना चाहिए।